अगर आपके फैमिली मेंबर में से किसी को भी जोर से खर्राटे लेने का प्रॉब्लम है, दिन में नींद आती रहती है, थकान महसूस होती है, चिड़चिड़ापन फील होता है, तो इसे नॉर्मल समझ के इग्नोर ना करें। ये स्लीप एपनिया के संकेत हो सकते हैं। स्लीप एपनिया एक गंभीर नींद विकार है जिसमें सांस बार बार रुकती और शुरू होती है। जब ऐसा होता है तो कभी कभी 10 सेकंड से लेकर 1 मिनट तक सांस रुक सकती है, जो आपके ऑक्सीजन लेवल को इम्पैक्ट कर सकता है। बार बार ऐसी ऑक्सीजन की कमी से हार्ट से जुड़ी बीमारियां, हाइपरटेंशन, टाइप 2 डायबिटीज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए इन सिम्टम्स को इग्नोर ना करें। मेडिकल हेल्प ले क्योंकि ये कंडीशन मैनेजेबल है। स्लीप स्टडी करके इसे डायग्नोज कर सकते हैं एंड वेट लॉस, फिजिकल एक्सरसाइज, सीपैप मशीन एंड होम्योपैथी से इसे ट्रीट कर सकते हैं।